ત્યાં એક અજાણી છોકરી બેસેલ હોય જે રૂમ આ અમન ઉલ્લાએ બહારથી બંધ કરી દીધેલ થોડી વારમાં આ રૂમનો દરવાજો ખોલી ત્રણ અજાણ્યા ઈસમો અંદર પ્રવેશ કરી જે પૈકી એક ઈસમે ફરિયાદીના ગાલ પર બે ચાર તમાચા મારી ગાળો બોલી અને ફરિયાદીને પોતે પીએસઆઈ અમિત છે અને ડી સ્ટાફમાં નોકરી કરે છે તથા તેની સાથે આવેલ બે ઈસમો વિજય તથા અલ્પેશ પટેલ હોવાનું અને ડી સ્ટાફમાં નોકરી કરતા હોવાનું જણાવી ફરિયાદીને ધમકી આપી કપડાં કઢાવી અને કાયદેસરની ફરિયાદી શ્રીઓના નગ્ન બનાવીને ફરિયાદીને કેસમાં ન હોય તો રૂપિયા વીસ લાખ આપવાની માંગણી કરી હતી જેથી ફરિયાદી ફરિયાદીશ્રીનાઓએ આટલા રૂપિયા પોતાની પાસે ન હોવાનું જણાવી રકજકના અંતે રૂપિયા પાંચ લાખ આપવાનું નક્કી કરી પોતાના મિત્ર પાસે આ રૂપિયા સરગમ શોપિંગ સેન્ટર ખાતે બોલાવી લાવી આ રૂપિયા તેઓને આપતા ફરિયાદીને જવા દીધેલ વગેરે હકીકત ફરિયાદીશ્રીનાઓએ રૂબરૂ આવી જણાવતા ઉમરા પોલીસ સ્ટેશન ખાતે ગુનો નોંધી કાયદેસરની કાર્યવાહી હાથ ધરેલ છે આ કામે પોલીસ કમિશનર સાહેબ શ્રી તથા સંયુક્ત પોલીસ કમિશનર સાહેબ શ્રી સેક્ટર બે નાયબ પોલીસ કમિશનર સાહેબ શ્રી ઝોન ચાર અને મદદનીશ પોલીસ કમિશનર સાહેબ શ્રી જી ડિવિઝન સુરત શહેરનાઓએ આરોપીઓને પકડી પાડવા જરૂરી સૂચના માર્ગદર્શન આપેલ હોય જે અનુસંધાને ઉમરા પોલીસ ઇન્સ્પેક્ટર જે પટેલ સાહેબ તથા સેકન્ડ પોલીસ ઇન્સ્પેક્ટર એ એમ મોરી સાહેબનાઓ ટેકનિકલ અનાલિસિસ કરી સર્વેલન્સ સ્ટાફના માણસોની અલગ અલગ ટીમો બનાવી આરોપીઓને પકડી પાડવા સૂચના કરતા આજ તારીખ પંદર અગિયાર બે હજાર ચોવીસના રોજ સર્વેલન્સ ઇન્ચાર્જ પીએસઆઈ એ એન ચૌહાણ સાહેબ તથા સર્વેલન્સ સ્ટાફના અન્ય માણસો પેટ્રોલિંગ અને તપાસમાં હતા તે દરમિયાન પોલીસ કોન્સ્ટેબલ કિશનભાઈ વાલજીભાઈ તથા પોલીસ કોન્સ્ટેબલ હાજાભાઈ રાણાભાઈ નાઓને મળેલ ખાનગી બાતમી આધારે आरोपियों ने बळजबरी थी कढावेल रुपया 5 लाख ना मुद्दामाल साथे पकडी पाडी तेव विरुद्ध कायदेशीरनी कार्यवाही हात धरवामा आवेल छे આ સુરત 시ટી કે ઉમરા પોલીસ સ્ટેશન મેં પરલે પોઈન્ટ કે પાસ મેં જો ભોગ બનનાર હે ઇસ કેસ મેં ઉસકો એક अमन उल्ला जनाद उल्ला સે કે યે આદમી કો 2-3 સાલ સે પરિયાદી જાનતા હે ઉસને ફોન કરકે અપને ઘર પે बुलाया जहां ये अमन उल्ला अपने परिवार के साथ अपनी वाइफ के साथ में रहता है और वहाँ पे इसको बुला के अपने फ्लैट में एक रूम में बंद कर दिया वहाँ पे ऑलरेडी एक लड़की बैठी हुई थी बाहर से बंद कर दिया इतने में तीन लोग जैसे ही वो अंदर उसको बंद किया तो तीन लोग आए बाहर से कुंडी खोली और एक ने खुद को डी स्टाफ पी बताया और दो लोग जो साथ में थे उन्होंने खुद को डी स्टाफ वाला होना बताया और उसके साथ में अंदर आते ही उसके साथ मारपीट शुरू की उसका शर्ट उतरवाया कुछ फोटो खींचे और उसको ब्लैकमेल करना चालू किया कि अभी तुम्हारे ऊपर रेप का एफ हो जाएगा और तुम्हारी बदनामी कर देंगे ये सब सोशल मीडिया में हम लोग वायरल कर देंगे इस तरह से उसको धमकाना शुरू किया उसके साथ मारपीट भी की फरियादी के साथ में और 20 लाख रुपए दे दो वरना रेप का गुना जो है वो तुम्हारे खिलाफ़ दाखिल हो जाएगा तो उसने जब फरियादी ने सामना किया कि मेरे पास 20 लाख रुपए नहीं है मैं यहाँ छत से पूछ जाऊंगा पर बीस लाख रुपये मेरे पास नहीं है तो वो बार्गेनिंग करते करते नीचे आए और फाइनली पांच लाख रुपए में वो लोग माने तो फरियादी ने अपने एक दोस्त को फ़ोन करके और पैसे मंगवाए और यहाँ सरगम शॉपिंग सेंटर के पास से उसे पांच लाख रुपए कैश दे के और इन आरोपियों को सुपुर्द किए कि अमन उल्ला जनाद उल्ला है ये उसके साथ में गया और पैसे लेके वापस आ गया तो टोटल छः लोग जो इस हनी ट्रेप का जो अटेम्प्ट किया उसमें ये लोग शामिल थे उसमें से चार को अरेस्ट किया गया है दो के लिए हम लोग अभी सर्च कर रहे हैं उसमें जो आरोपी है वो अमन उल्ला जनाद उल्लाह शेख है ये पार्ले पॉइंट पर अपने परिवार के साथ में रहता है और ये मूल रूप से सुंदरगढ़ उड़ीसा का रहने वाला है इसका काम इस गुनाह में इसने फरियादी से कॉन्टेक्ट किया उसको अपने घर पे बुलाया घर पे आने के बाद में लड़की को अंदर बिठा रखा था और बाहर से कुंडी लगा दी दूसरा आरोपी जो है वो विजय मणिलाल माली है ये ड्राइवर है और ये वडोदरा शहर आजवा रोड का रहने वाला है तीसरा जो आरोपी है ये अमित मनसुख भाई मसरू ये कतारगाम पुलिस स्टेशन की हद में वसंत विहार में रहता है और मूल रूप से ये सावरकुंडला अमरेली का रहने वाला है इसने खुद को डी स्टाफ पी के रूप में उस समय अपनी पहचान दी थी चौथा तो अल्पेश कुमार जगदीश भाई पटेल है ये प्रांतपिज साबरकाठा का रहने वाला है और यहाँ पे व्यापार करता है अभी गजरा सर्कल कतारगाम में ये रहता है इसने खुद को डी स्टाफ का बताया था ये चार लोगों को अभी अरेस्ट किया गया है और जो लड़की वहाँ रूम में बैठी थी वो और उस लड़की को लाने वाला सुमित ये दोनों अभी पुलिस की पहुँच से बाहर हैं हम लोग इनको पकड़ने के लिए ट्राई कर रहे हैं बाद में इन लोगों का हमने क्रिमिनल हिस्ट्री तपास किया तो ये अमित जो है जिसने डी स्टाफ पी के रूप में खुद की पहचान दी थी वो पहले भी उस पर एक कतारगाम पुलिस स्टेशन में इस तरह के दो गुना है एक्सटोशन के अल्पेश जो है उसके ऊपर कतारगाम पुलिस स्टेशन में एक गुना ऑलरेडी दर्ज है और विजय जो है उस पर एक गुना अमरेली में और एक गुना वडोदरा रेलवे में दर्ज है और अमन उल्ला जो है उस पर पुणा और सचिन पुलिस स्टेशन में एक एक गुना दर्ज है तो अभी चार आरोपियों को अटक किया गया है हम लोग इनका मोबाइल फोन इनकी कॉल हिस्ट्री इनका आई पी डी आर व्हाट्सएप चेट्स ये सब चेक कर रहे हैं कि इन्होंने कहीं ऐसे और आदमियों के साथ तो इस तरह का हनी ट्रैप का कोशिश नहीं किया है इस पर्टिकुलर केस में भी फरियादी ने बहुत हिम्मत करके और बाद में पुलिस के, पुलिस को सहयोग किया काफी हैं तो ऐसा अगर किसी के साथ इंसिडेंट हुआ है तो पुलिस को रिपोर्ट कीजिए हम लोग पूरा पूरा सहयोग करें तो जो अमित वाला एक केस है उसमें इसी तरह का ही एक हनी ट्रेप का केस है जो कतार गांव में रजिस्टर्ड था जो जो ये जो अमन उल्लाह जनाद उल्लाह शेख है ये जब कोविड का टाइम था तब फरियादी जो है उसने उसकी मदद की थी कई बार उसने पैसे मांगे थे पैसे के रूप में मदद की थी तो ऐसे ही फोन करके बुला लिया ये अमन उल्लाह को भी पैसे की जरूरत थी इसका कुछ एक लोन चल रहा है जिसकी ईएमआई काफी टाइम से ड्यू हो रही है तो इसने बाकी लोगों के साथ मिलकर इस तरह का एक काउतरा रचा और नवा समाचार जोता रहो फोर न्यूज गुजरात